संडेटा मोर एमिति कटिबो बोली मु केबे भी भाबी नथिली। संडे रो आरंभ होइतला मोर शॉपिंग रु तो ऑफिस पे मते किछिटा आउटफिट आनिबार थिला तो सेति पई मु बाहर जाइतले वीटू टिके शॉपिंग करिबा पई तो एठी मते एते कलेक्शन भल नथिला टॉप्स रो तो सेति पई मु फास्ट प्रिफर कली टिके कुर्ती सेट देखिबा पई तो एठी मु धरिकी जाउची किछिटा सिंपल ऑफिस वेयर कुर्ती ट्रायल करिबा पई तो ट्रायल कर सारा पर मु किणिकी भी आनीची जोटा जोटा आनीची सेटा मु लास्ट रे देखेबी। बहुत दिन हो जीव तो मु किछि भी शॉपिंग कर नथिली तो सेति पई भाबिली आज टिके जाय कि जेहेतु वीकेंड भी थिला तो टिके शॉपिंग करिया पई तो एठी हमें पळैथिलु खोजुलु से गोटे जीन्स खोजुले कलर टिके भल लगु नथिला तो कलर पाई हमें बहुत टाइम खोजिलु तो तापरे मु पळै आस्तिली एठी चेंज करके देखिबा पाई केमती कौन लगुला बोलिका तो सहीटा देखिली मत गोटे कुर्ती ठीक ठाक लगिला आ गोटे एत खास लगिलानी तो से पलैसले सेट देखापी आउ ये जहाँ जहाँ कलेक्शन थिला से सब मुझे रेकर्ड करदेली आउ जहाँ मोर आनिबार थिला से कुर्ती हरिका से गुड़ा नहीं आसती गोटे पैंट भी आनी तो ता सहित आम ये गपी गपी आसुलु तो ये मेन्स वेयर भल भल सब टी शर्ट गुड़ा थिला भावुलु ये गोटे टी शर्ट आनी मोपाई हेले यार साइज ना बहुत बड़ थिला से मत ठीक ठाक हो नाला तो तापर आम बिल करदेलु तापर आम पलि आसती गोटे स्टेशनरी शॉप को तो ये मुझे एडी स्टोन देखुली इयरिंग्स गुड़ा बहुत सुंदर कलेक्शन थिला तो से बहुत टाइम बसिक देखिली तो यहाँ गोटे जमी भल लगुच मत आठू छोट छोट थी बहुत सुंदर लगुला तो से मुझे देखुना गोटे पटे इयरिंग्स मोर नाई ये वीडियो गला बेले मुझे चेकुली केमती कौन लगुच कौटा बोले ये जहाँ भी सब छोट छोट कम थिला से सब कंप्लीट कर देलु आउ सब सारा बेलूना तो इवनिंग भी हो आसला तो से आम चलू आम रूम को आपन को नॉर्मल इयरिंग्स भल लगे कि एडी स्टोन इयरिंग्स भल लगे मत कमेंट करी कहे तो ता पर दिन मुझे इवनिंग टाइम रे गोटे वीडियो शूट करी मैंने इवनिंग मैंने 4-5टा हो तो आज भी मोर वीकेंड थिला तो 2 दिन सैटरडे और संडे मोर वीकेंड थिला तो से आपण मन तो एजे देखि सारे मुझे 2 पटिया बेणी कर तो आपण मन को लुकटा मोर केमती लगुच कमेंट सेक्शन ले निहाती कहबे जमा भी भूलिबेनी है आउ मोर गोटे नुआ मेंबर पळे आछि मो गालरे तो एटा मु बेणीटे सकाळु करथिल तो एबे अडवा हो गले किंतु लुकटा केमती लगुच कहया पे जमा भूलिबेनी तापरे एठी मु सोई पड़ितली आज दिन बेले तो एबे उठी जाइछि उठिबार कारण होछि मोर गोटे पार्सल आछि आपण माने जे जानिचंती कि नाही मु जानिनी कि मु निज सहित ना बहुत अपसेस देखुना केते बेलु कैमरा धरिकी बसछि मत ना एथिरे निज को बहुत खुशी लागे आउ एठी मो पार्सल पळे आछि एबे हमें जेबा को अनबॉक्सिंग करबा मो पाखरे ना माने 4-5टा पार्सल आइ गलानी एते सारा ऑर्डर करछि तो याको अनबॉक्सिंग करबा गोटे गोटे कोन सब आसीछि जेहेतु मु ऑफिस पढ़ाए तो सब पार्सल गुड़ा आउ अनबॉक्सिंग करनी सब रखीदी एका सहित करी बोली तो आज भाभी केतेटा करदेवी बोली आउ केतेटा परे करी कहीं आपन को भी सरप्राइज दबार अच्छी ना मते तो ये मुझे जेहेतु खरारे जाऊँचे आईटा खरा दिन आसला मो हाथ को टैनिंग रु बचाइवाई 2टा ग्लोव्स मु ऑर्डर करी गोटे ऑर्डर करी बॉडी कलर आ गोटे ब्लैक कलर आउ ये ना बहुत भल देखा मते किंतु मुझे को खोलिली आपन को कौन लगुच भल आसो कि ना तो मुझे खोलिकी तो देखिली पिंधिली भी मते ठीक ठाक लगिला किंतु क्वालिटी कपड़ार क्वालिटी एते भल नथिला आ मते लूज होतुला तो सेइति मुझे भाबिली कौन करबा रखा कि ना किंतु जेहेतु लूज हो पिंधिकी तो कौटे जापरि ना मत ठीक ठाक लगिलानी तो से मुझे देखुली ब्लैक कलरटा किंतु मस्त देखाउतला पिंधिला परे मस्त देखाउतला डिजाइन ठीक ठाक थिला बट मते लूज होतला तो सेथिपाई आउ सेपटे मु मोर रूममेट मते कौन गोटे कहूले से मु हसुली इग्नोर दैट फेस तो तापरे देखु केमती देखा बहुत लूज होता अबाया देखा तो से मु रखिली आपको आम करदे रिटर्न तो ता पूर्व चेक कर दूसरी भलसे तो ये मुझे भी देखे दूसरी मो रूममेट को केमती देखा पचारूँ रिव्यू नौ कह बोली कि मुझे कहूँ कि मो फिंगर्स गुड़ाक टैन हो तो सी कहले अपेक्षा तू जो शीत दिन जो ग्लोव्स मिले पिंधिकी पड़ा कि तोर टैनिंग हेनी मत ना टैनिंग रु बचार अच्छी तो से एगुड़ा सब आनी एत जोरे खरा हो आपण मानक कौन बा कहबी
गोटे दिन रूम रे रहिले ना जना पड़ जाଉଛି खराटा एक्चुअली रे होଉଛି बोली किंतु ऑफिस गले किछि जना पड़नी तो सेतिपई एटा आ गोटे बॉडी कलर भाबुଥିଲି एटा भल आसीथिबो बोली तो आपण मानु कौन लागुଛି एटा भल आसीथिबो तो देखंतु केमती आसीछि बोली तो ए मु तो एते स्लो प्रोसेसिंग ना गोटे जरी कवर खोलिया पई मते केते टाइम लागुଛି देखंतु आ एठी मु मुह बनाउछि बसिकी तो यहीटा भी सेमती का क्वालिटी ही थिला पूरा बेकार क्वालिटी थिला तो से मुझे भाविली सेकेंड टाइम ऑनलाइन लु एटा तो ऑर्डर करिबिनी जोटा थरे खराब आछि मैं ताको ऑर्डर करिबिनी तो हाथ ग्लोव्स तो मु जबा भी ऑर्डर करिबिनी मु बाहर जाइए लोकल लु नहीं कि आसीबी बोली भाबिछि किंतु एजाए भी आनिनी वीडियो एडिटिंग करछु बोते वीडियो शूट करियार बहुत दिन परे किंतु एजाए भी मु किनिगिनी ताको माने एते मैंने मतलब टाइम होजी किंतु मुझे जाई पारुनी तो यहाँ मुझे कहूली क्वालिटी भल नाला बोली एते काम करदेली ना ए मतलब खाइबार थिला तो मत 5 स्टार चॉकलेट एते भल लागेनी फिर भी टिके इच्छा होता बोली नहीं आसती तो तापरे एठी मु अनबॉक्सिंग करुछि देखंतु मो फेस रो रिएक्शन एठी मो इयरिंग्स अनबॉक्सिंग करछि तो से दीदी कहउथिले तू केते शॉपिंग करिछु केते करिवु तो आजि पई किंतु एटा लास्ट अनबॉक्सिंग हे पारे तो ये मुझे इयरिंग्स गोटे सेट ऑर्डर करी बोधे 6टा पाखापाखि थिला तो आपण मानक मु कौन कहबी मु जो वॉइस ओवर एबे दोछि बहुत स्ट्रगल ले दोछि आपण माने शुणिकी जानी पारथुबे कि नहीं मु जानिनी किंतु मु पूरा सकाळु भोर उठी ना तो एबे मु वॉइस ओवर करछि कहीं मो रूममेट धरिके सोईचंती बोलिका दिन बेले टाइम होनी आउ ऑफिस पलाऊँच आउ इवनिंग टाइम रे तो सेमाने सब रोचंती तो से वॉइस ओवर करि पारुनी ठीक ठाक से साउंड होची ना फैन साउंड तो एबे मु समस्त सोईला बेले मु वॉइस ओवर करछि पूरा भोर सकाळ उठिकी मोर इयरिंग्स पळे आसला मु बहुत खुशी थिली कहीं सब मो फेवरेट थिला तो मते बहुत भल लागुतिला तो मु जतिकी भी ड्रेस ही जाइछि सब गुडा को एतर मु मैच करके इयरिंग्स गुडा नै परिबी माने वेयर करि परिबी आपण मानक ये मुझे देखई दूसरी सब कलेक्शन गुड़ा आपन को कोटा भल लगे मत कमेंट सेक्शन में निहाती जनइबे तो आज वीडियोटा एतिकी वीडियो जदि जाए भल लगी टिके भी तो वीडियो को जल्दी जल्दी गोटे लाइक कर दियंतु और चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु।